कैसे लग रहा है गुरुजी देहरादून आके? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। गुरुजी आए हैं, बड़ी आत्मा खुशी है। देहरादून आके कैसा लगता है आपको? बहुत अच्छा लगता है यार। शादी यहीं कर लो फिर। ओह नहीं भाई, मेरे बीवी बच्चे हैं घर में भाई, शादी वो पाजी अपने आप कर लेंगे।